Very good morning. Yes. So we are back with the TH sound. Yes, yesterday we were doing the TH. TH makes two sounds. One is th and one is the is what we learned. What we learned. Because yesterday हमने पढ़ा था तो learned. Okay. Now let's go and do some more sentence. Yesterday we had few sentence on it, right? Yeah. How many of you practiced more sentences? How many of you did practice? I told you all to write more sentence. Please type in the chat box if you were able to do and make sentence. How many of you sent me in the group the sentences? Please type. Yes. So we did two sentences yesterday and we did learn about thin, thinner, thickest, thinnest करके हमने पढ़ा था. All right. So let's go to the third sentence. Okay. We'll do more make sentence. We did see sight words also last class. Yes, make sentence. Now third sentence लिख रही हूँ ये third word का that is a th and third. That the यहाँ पे क्या sound कर रहा है ये sound the at that is a pan th ये sound th कर रहा है देखिए th panther that is a panther. Okay, next she ये क्या है साइट वर्ड है अंडरलाइन कर रही हूँ she got got ये क्या है अंडरलाइन करना चाहिए कि नहीं यस यस ये भी ट्रिकी वर्ड है द that she got ये सब वर्ड्स हम कल ही देख चुके हैं ओके फिफ्थ फिफ्थ कौन सा कर रहा है ये साउंड थ निकल रहा है यहाँ पर फिफ्थ anchor rank. She got the fifth rank. She got the fifth rank. फिफ्थ सेंटेंस लिख रहे हैं आप वी ये साइट वर्ड है अंडरलाइन कर रही हूं कल पढ़ा था ये साइट वर्ड वी ग आ द ग आ द gathered we gathered what gathered in the sector. We gathered in the fifth sector. Yes. So how many sounds are there? How many sounds are there? ये देखिए यहाँ पे gathered, ed, सब फटाफट पढ़ना है हमको. Gathered in the fifth sector क्षेत्र को सेक्टर बोलते हैं. पांचवें क्षेत्र में फिफ्थ सेक्टर. गैदर यानी हम सब मिले थे एक जगह इकट्ठा हुए थे. गैदर लास्ट क्लास में हमने मीनिंग्स भी देखा था और जब थर्ड साउंड इंट्रोड्यूस किया था तभी हमने ये वर्ड पढ़ा था हमने. ओके गैदर्ड इकट्ठा. सिक्स्थ सेंटेंस योर साइट वर्ड है अंडरलाइन करेंगे हम. योर cloth cloth is thick thick cloth thick. Okay, seventh sentence I अंडरलाइन करेंगे क्योंकि आई क्या है अपना नाम बोल रहा है तो साइट वर्ड है. I think think we साइट वर्ड है अंडरलाइन करेंगे. can
th anchor, thank, th anchor, thank him, him. जब मैं बोल रही हूँ उससे पहले आप लिख पा रहे हो क्या? देखिए, मैं लिखने से पहले जब मैं उच्चारण कर रही हूँ तब आप देखे बिना लिख पा रहे हो क्या? देखिए, आई थिंक वी कैन थैंक हिम। मुझे लगता है कि हम उसको धन्यवाद बोल सकते हैं। आपका कपड़ा बहुत थिक है, ऐसा। तो अगला सेंटेंस मैं वो डिक्टेट करूंगी, आप देखिए आप लिख पा रहे हो क्या करके, फिर बाद में मैं बोर्ड में लिखती हूँ। 8वां सेंटेंस, वी, साइट वर्ड है, अंडरलाइन कीजिए। आर अंडरलाइन कीजिए, साइट वर्ड है। हैविंग, ह आ व इ इंग, हैविंग। थर्मस, थ थर्मस, मस, थर्मस। हियर साइट वर्ड है, अंडरलाइन कीजिए। अभी मैं लिखती हूँ, देखिए किस किसने सही लिखा देखेंगे हम। वी, साइट वर्ड है, अंडरलाइन करूंगी। और ये भी साइट वर्ड है, अंडरलाइन करूंगी। हैविंग, ह हैव, व इ इंग, ह हैव इंग, हैविंग, हैविंग अ थर, थर थ थर मस, म अक्स, थर्मस। हियर यहाँ पर है, हियर साइट वर्ड है, अंडरलाइन करूंगी। साक्षी मौर्य ने लिखा है थर्मस। देखिए ए ए ए साउंड आ रहा है, थर्मस नहीं है। आपने थार ऐसे लिखा है, कोई बात नहीं, बहुत बढ़िया। मगर यहाँ पे देखिए सिर्फ ये ए और का साउंड डिफरेंस जानिए। ओपा A15 ने भी थर्मस किया है। यहाँ पे आप लोग को कंफ्यूज हो रहा है ओ और ए और ई का साउंड में, तो वो ध्यान से सुनिए। मैं वापस यहाँ पर लिख के बताती हूँ, देखिए ये ए है, ए जो है वो साउंड क्या आ रहा है? ए, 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 ए। तो यहाँ पे ये थर थर हो जाएगा, थर। तो आपका थर और ये मैस, थर मैस हो जाएगा। अभी हमको क्या लिखना है? थर म ओ का साउंड क्या है? अ, ऑन, ऑफ, अ, अ साउंड आ रहा है, आ साउंड नहीं आ रहा है। देखिए आ, अ, ये आ है, ये अ है। और ये जो है ए, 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 एग, ए, एग, ए, हिंदी में ए, ए, ऐसे बोलते हैं ना, ओके। तो ऐसे थर्मस, ओ डालिए सबने, थर्मस। हिंदी में मस आएगा, मगर इंग्लिश में थर्मस बोलते हैं, ओ बोलते हैं। बहुत लोग ने ए लिखा है यहाँ पर, थर्मस। ओके, तो प्रोनाउंसिएशन बराबर करोगे तो स्पेलिंग बराबर आएगा। ओके, सब बहुत लोग ने थर्मस को एम, किसी ने भी यहाँ पर ओ नहीं लिखा है, सबने ए लिखा है, यू लिखा है। प्रैक्टिस से आ जाएगा, कोई बात नहीं। मगर आप, अगर मैं अचानक आपका स्पेलिंग पढ़ूंगी तो मैं समझ जाऊंगी कि आपने थर्मस लिखा है। मगर पूरा स्पेलिंग को रटा लगाने से एटलीस्ट कुछ तो लिखना आ रहा है ना। तो इसलिए प्रैक्टिस से आपको मालूम पड़ जाएगा कि यहाँ पर ओ आएगा, ए नहीं आएगा, ए नहीं आएगा। लेट्स गो टू द नेक्स्ट। यस, 9th 10th सेंटेंस करेंगे, फिर आप भी लिखिए और भी सेंटेंस, ठीक है? देखिए 9th सेंटेंस, स्लॉथ, स्लॉथ, स्लॉथ। और स्लॉथ्स प्लूरल बनाएंगे इसको, स्लॉथ्स कैन क्लिंग, क्लिंग, स्लॉथ्स, स्लॉथ्स कैन क्लिंग, क्लिंग टू द ट्रंक। ओके, ट्रंक उसका मतलब क्या है? ये जो
पेड़ का जो ये भाग है उसको ही ट्रंक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ट्रंक। ट्री का ट्रंक बोलते हैं। पेड़ का जो ये जो भाग है उसको ही ट्रंक बोलते हैं। अब स्लॉथ एक जानवर है, टेडी बेयर जैसे रहता है, तो उससे वो जो है ऐसे ये करके बैठा है, क्लिंग करके, ऐसे ऐसे को पकड़ के हग करने जैसा, उसको ही क्लिंग बोलते हैं। अब मेरा बच्चा है ना, मेरे से आके ऐसे पकड़ के बैठ गया है, मुझे छोड़ नहीं रहा है, तो मैं कैसे काम करूं? तो आपका बच्चा क्या कर रहा है? आपसे क्लिंग करके बैठा है। तो वैसे जब हग करके ऐसा पकड़ के बैठ जाते हैं, छोड़ते नहीं, तो क्लिंग बोलते हैं। स्लॉथ्स कैन क्लिंग टू द ट्रंक। ट्रंक। ट्र आ आ, ये देखिए, अम्ब्रेला, हिंदी वाला आ आ अनार, वो साउंड निकालेगा ये ए नहीं निकाल रहा है। ओके। ओके। ओ और यू के साउंड में भी नहीं समझ में आता है, कोई बात नहीं, मैं अभी समझा रही। देखिए ये जो है आ है, जैसे ये हिंदी में ये जो है है अ। ओके। ए ऑन ऑफ। आपको समझ में नहीं आ रहा तो आप स्पेलिंग बोल दीजिए, ऑन। साउंड निकल रहा है। और यहाँ पे अम्बरला, अम्ब अम्ब्रेला नहीं बोलोगे ना बेटा, अम्ब्रेला नहीं बोलेगा, अम्ब्रेला। तो ये जो है थोड़ा थोड़ा फर्क आएगा आपको, तो समझ लीजिए, प्रैक्टिस से आ जाएगा। अगर आप रोज साउंड निकाल के पढ़ोगे तो पक्का आएगा, मगर आप सिर्फ क्लास में आके पढ़ोगे और बुक बंद करके रखोगे तो बहुत मुश्किल है। नहीं आएगा, नहीं बोल सकती हूँ, बहुत मुश्किल है। सो दैट, तो यहाँ पे साइट वर्ड क्या बना? टू और द साइट वर्ड है वहां पे। दैट इज अ मॉथ। मॉथ मैंने बोला था, एक बटरफ्लाई ब्राउन कलर में रहता है, तितली जैसा। मॉथ, मॉथ ऑन द क्लॉथ, ये राइमिंग वर्ड हो गया, मॉथ क्लॉथ। और आपके कपड़े में एक तितली जैसा जो मॉथ है वो है। देयर इज अ मॉथ ऑन द क्लॉथ, जो साइट वर्ड है मैंने अंडरलाइन किया है, बाकी सब हम जोड़ के पढ़ पाते हैं। देखिए, क्लियर? 10 सेंटेंस आपको मालूम पड़ गया? ओके, वेरी गुड। आप लोग अभी ये 10 जो भी सेंटेंस मैं दे रही हूँ, जोड़ जोड़ के पढ़िए तो आ जाएगा आपको। क्लियर? यस। तो क्या कर रहे हैं हम लोग? आपका जो भी साउंड है वो भी रिवाइज कर रहे हैं, वापस सेंटेंस भी बनाने का आपको सिखा रहे हैं हम लोग। ठीक है? तो अभी जाएंगे हम, मैं आपको बताया था कि मैं फैमिली ट्री क्या है आपका कंप्लीट करेंगे, तो जल्दी से वो खत्म कर देते हैं। तो हमने कहाँ छोड़ा था? यहाँ पर यू करके छोड़ा था। एक मिनट, यहाँ पर लिख देते। ये आप है, मान लीजिए अभी आपकी शादी हो गई तो आप वाइफ हो गए, और आपके जो पति हैं हस्बैंड हो गए, बराबर। हस्बैंड, हस्बैंड, ओके। ये आपके माता पिता हैं, मदर। उससे पहले वाला चार्ट हमने खत्म कर दिया है, पूर्वज के शुरू करके आपके तक हमने खत्म किया था। पहला वाला जो चार्ट है हमने लास्ट क्लास में देखा था, है ना बच्चों? तो ये रहा मदर, ये रहे आपके फादर। तो ये मदर और फादर का भाई रहेंगे ना, ये इनका भाई है, मान लीजिए ब्रदर है, और इनके सिस्टर भी हैं, इनके भी ब्रदर हैं, इनके भी सिस्टर हैं। ब्रो और सिस लिख रही हूं मैं, ठीक है, जगह नहीं है तो मैं। ओके। तो अभी ये जो ब्रदर है आपके क्या बनेंगे? हिंदी में आपको मामा चाचा करके अलग अलग होता है ना? हिंदी में पापा के साइड है तो चाचा बोलते हैं, और चाची उसके जो पत्नी है वापस चाची बोलते हैं, करेक्ट। और सिस्टर है तो बुआ बोलते हैं, और हिंदी में बुआ को क्या के हस्बैंड को क्या बोलते हैं? आप बोलिए मुझे, ठीक है? तो ऐसा होता है, ठीक है ना? फूफा बोलते हैं या क्या है वो देख लीजिए आप। मगर इंग्लिश में बहुत ही इजी है, ये आपके अंकल बनेंगे, और जो भी आंटी है बुआ है वो आपकी आंटी बनेगी। आंटी बोल सकते हो या आंट भी बोल सकते हो। जो भी चाचा चाची चाचा चाची हो हुई उसको भी चाची, ऐसे अलग अलग नहीं है हिंदी में।
ये आपके क्या बनेंगे, आपके अंकल बनेंगे, ये आपकी आंटी बनेगी। इधर भी ऐसे ही है, सिर्फ याद रख लेने का, वो मैटरनल और पैटर्नल, पापा के साइड है तो पैटर्नल आंट हुआ, अंकल हुई, और मम्मा के साइड है तो मैटरनल आंट अंकल हो गए। ठीक है, आपके लिए ये अंकल आंट बन गए। हिंदी में फूफा हो, चाची हो, बुआ हो, मामा हो, मामी हो, सबको अंकल आंटी बोलते हैं। इज इट क्लियर? यस। सो लेट्स गो टू नाउ। नाउ आपके जो है यहाँ पर अंकल आंटी लिख देती हूँ। आपके अभी सिस्टर रहेंगे, ब्रदर रहेंगे, है ना? तो आपके जो ब्रदर और सिस्टर हैं, इधर भी देखिए, इधर भी आपके, ये आपके अंकल बन गए। आपके जो सिस्टर और ब्रदर है, ठीक है, मैं यहाँ पर लिख देती हूँ क्योंकि यहाँ हस्बैंड है ना। आपके सिस्टर है, आपके ब्रदर है, हस्बैंड की सिस्टर है, हस्बैंड की ब्रदर है, करेक्ट? नाउ आपके भी एक कोई बच्चा होगा, चाइल्ड। ओके, अभी सिस्टर की शादी हो गई तो उसका जो हस्बैंड है, ब्रदर की शादी होगी तो उसकी वाइफ आएगी। यहाँ पे भी सिस्टर की शादी होगी तो उसको हस्बैंड मिलेगा, बराबर। यहाँ पे ब्रदर की शादी तो वाइफ मिलेगी, बराबर। Now, अभी आपके हस्बैंड के लिए यहाँ आपके आपके हस्बैंड के लिए जो ये बने, उनके हवाई हस्बैंड है, ये क्या बने, ब्रदर इन लॉ बन गए। क्या हुआ, ब्रदर डैश लिख के इन लिख के लॉ लिखने का, ऐसे ही लिखने का। इसको हाइफनेटेड कॉम्पाउंड वर्ड बोलते हैं। उतना ग्रामर आपको अभी जरूरत नहीं है, जब आपको ग्रामर इन डिटेल सिखाने को होगा मैं सिखाऊंगी आपको। ऐसे हाइफन, इसको ऐसे ऐसे जब डैश, सब ये एक ही वर्ड है मगर उसको बीच में पार्टीशन करके दिखाने के लिए जब आप ऐसे लाइन डालते हो, इसको हाइफन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, हाइफन बोलते हैं। तो इसलिए ये हाइफनेटेड कॉम्पाउंड वर्ड है। जब दो तीन शब्द से बनता है एक शब्द, तो उसको ही कॉम्पाउंड वर्ड्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कॉम्पाउंड वर्ड्स। ये बहुत डिटेल ग्रामर है, मैं बाद में आपको सिखाऊंगी, हाल फिलहाल ही जान लीजिए। जैसे बटर है और फ्लाई है, इसमें क्या है, बटर माने मक्खन, फ्लाई माने उड़ना। मगर बटरफ्लाई एक ही वर्ड जब बनता है तो क्या होता है, तितली बनती है ना। ये एक ही वर्ड बन गया तो तितली बनती है। तो ऐसे वर्ड्स को बोलते हैं कॉम्पाउंड वर्ड्स। वो बाद में हम सीखेंगे अगर आपका ग्रामर क्लास शुरू हुआ तो। अभी हम हाल फिलहाल ही इतना जानेंगे कि ब्रदर इन लॉ को ऐसे लिखते हैं। हस्बैंड के, जो सिस्टर के हस्बैंड है आपके, क्या बने, ब्रदर इन लॉ बनी। और जो वाइफ है वो क्या बनी, सिस्टर इन लॉ बनी। सिस्टर को लिख लीजिए, मैंने सिस इन लॉ लिखा है, सिस्टर स्पेलिंग पूरा लिख लीजिए। मगर आपके लिए ये क्या बने, आपके लिए आई मीन ये वाइफ के लिए, आपके लिए जो हस्बैंड के सिस्टर के हस्बैंड है, आपके लिए क्या बने, तो को ब्रदर इन लॉ बन गए, को ब्रदर इन लॉ। ये देखिए, इसलिए मैं दूसरे पेन में लिख रही हूँ आपके लिए। जो हस्बैंड की जो वाइफ है यहाँ, तो आप इसलिए बोल रहे हैं, नाम लिख लीजिए। आपके घर में अगर है ऐसे कोई तो नाम लिख लीजिए, तो और अच्छा समझ में आएगा आपको। तो आपके हस्बैंड के लिए, उनके सिस्टर का हस्बैंड क्या बन गया उनके लिए, ब्रदर इन लॉ बन गए। मगर उस जो हस्बैंड की वाइफ है उसके लिए को ब्रदर इन लॉ बनी। ऐसे ही ये भी है, जो ये वाइफ है, हस्बैंड के लिए सिस्टर इन लॉ बनेगी, अगर वाइफ के लिए क्या बनेगी, को ब्रदर, को सिस्टर इन लॉ, को सिस्टर इन लॉ। ओके, ये इधर भी आएगा सेम, यहाँ पर। ओके, यही वहीं पर भी आएगा। समझ में आया? अगली कक्षा में देखेंगे। अभी इनके बच्चे होंगे तो आपके लिए क्या है, इनके बच्चे होंगे तो आपके लिए क्या है। आज के लिए इतना समझ लीजिए, ब्रदर इन लॉ, सिस्टर इन लॉ और को ब्रदर इन लॉ, को सिस्टर इन लॉ। हिंदी में इसको जीजा बोलते हैं, यहाँ पे जीजा बोलते हैं, और यहाँ पर क्या बोलते हैं, बहनोई या ऐसा बोलते हैं। ओके, और यहाँ पर मैं हिंदी में भी आपको बाद में एक चार्ट जैसे लिखाऊंगी मैं आपको,
तो मगर इंग्लिश में को ब्रदर इन लॉ और को सिस्टर इन लॉ, ब्रदर इन लॉ, सिस्टर इन लॉ ऐसे ही बोलते हैं। अभी इनके बच्चे और इनके बच्चे होंगे तो वो सब क्या बन गए, वो सब मैं अगली कक्षा में बताऊं। धीरे धीरे जाएंगे तो आपको समझ में आएगा, भूलोगे भी नहीं, क्योंकि जब हम अगले कक्षा में पढ़ेंगे वापस पुराना रिकैप करेंगे, अभी का रिकैप करेंगे तो आपको अच्छी तरह समझ में आएगा। ठीक है ना? और कुछ डाउट्स है? इसमें कुछ डाउट है तो टाइप कीजिए, नहीं है तो कोई जरूरत नहीं है टाइप करने के लिए। ओके, शैल आई प्रोसीड? यस। तो अभी टाइम है कॉन्वर्सेशन का, हम लोग बात करेंगे। कौन सुनाने वाला है गाना आज? और किसी के ऊपर हंसने से पहले अब हमको आता है क्या पहले देखना है। तो कोई भी किसी के ऊपर नहीं हंसेगा, कोई बात नहीं, कैसे भी गा रहे हो या कैसे भी बात कर रहे हैं, टूटी फीटी बात करके हम लोग सब एक परिवार है। अभी अगर आप कुछ गलती कर रहे हो तो मैं आपको बोलने का मौका दे रही हूँ, तो यूज कर लीजिए, ताकि आपको ही आपकी गलती सुधारने में मौका मिल रहा है। ठीक है ना? तो कौन अनम्यूट करके आज आपका परिचय देगा और कौन गाना गा के सुनाएगा एब कड का? चलिए अनम्यूट कीजिए। कार्तिक सर प्लीज अलाउ अनम्यूट सर। और एक एक करके बोलेंगे, या तो ये संगीता देवी जी आप बोलिए, क्या जी करने मैम। वाले हैं, इंट्रोडक्शन या गाना गाने वाले हो? मैम गाना नाम बोलिए ना। नाम वेरी गुड, मैम बोलिए। चलिए संगीता दी शुरू कीजिए। कड इजकल मन उप क्वर सट अववाक। मैम ये मगर यहाँ पे देखिए, आप लोग सबने सुना, बहुत बढ़िया संगीता देवी का, वेरी आई एम वेरी हैप्पी आपने आगे आके हिम्मत की करने के लिए। मगर यहाँ पे देखिए आपने म स ऐसे आपने अ जोड़ा सबके साथ में, ऐसे अ बोलिए। नहीं जोड़ना है हमको, ट म ऐसे गया, वो सिर्फ है, एम का साउंड सिर्फ हमको है, सिर्फ है, और टी का साउंड सिर्फ त है, एस का साउंड सिर्फ, ये सब कब म ट बनेंगे जब उसके साथ जो वावल आ है जुड़ेगा, तब ही ये बन गया। जैसे सारे गा मा ऐसा होता है ना, तो ये सा जी बन मैम। गया, ये रा बन गया, अ जुड़ेगा तो ही। मैम बोले। बाकी लोग सब म्यूट कीजिए ताकि उन लोग को मेरी आवाज पहुंच पाए, जिसको मैं जी अनम्यूट मैम करने हम को। बोल रहे हैं, ज्योति यादव हरमुआ ब्लॉक से। हाँ बोलिए ज्योति, बोलिए। इबकड इफगह इजकलम न उपाक्य रलसा ववाक्लयच। वेरी गुड, बाकी लोग म्यूट कीजिए प्लीज, म्यूट कीजिए। वेरी गुड ज्योति, बहुत म्यूट थैंक यू कीजिए। मैम। साधना जी म्यूट कीजिए, रेडमी म्यूट कीजिए। आपको सुनाई, ये देखिए आपने भी ज्योति जी, आपने भी ड बोला, न बोला, स बोला, व बोला, ये ज बोला, ज अ नहीं ऐड करना, ये ल है, ये न है, ये स है, और ये व व ये व है, ये व है, व डब्ल्यू की व है। ओके, अभी इंट्रोडक्शन कौन देगा, या और कोई गाना चाह रहा है बराबर बिना ड आ ऐड करे, बिना कौन गाएगा? वहां पे देखिए आ है, फर्स्ट साउंड जो है आ आ एन, आ ब ब ब ब बैन। ओके, तो बाकी लोग सब बात अपने अंदर मत कीजिए, अपने आपके भीतर मत कीजिए प्लीज। और कोई इंट्रोडक्शन बताएगा? बेबी शाह जी, हाँ यस, वेरी गुड मॉर्निंग, कैन यू टॉक अबाउट योरसेल्फ, कैन यू इंट्रोड्यूस अबाउट योरसेल्फ? ए बकड
F gahai jakalama na opakwa ratsata wa ja. Yes, ज नहीं है। और यहाँ पे ओ, बहुत लोग ने ओ का साउंड ओ ही बोला है। हाँ, ओ कभी कभी अपना ओ साउंड देता है, मगर हमको यहाँ पे करना है। अच्छा, तो आप इंट्रोडक्शन कौन देगा? माय नेम इज करके कौन बात करेगा? बोलिए। अंजलि सोनी करके है, मेरे नाम से कोई है अंजलि सोनी जी? बताइए, आप बताइए आपके बारे में कोई। अंजलि सोनी जी, अनम्यूट कीजिए और बात कीजिए आपके बारे में। 2 शब्द बोलिए। माय नेम इज अंजलि सोनी, आई एम ग्रेजुएटेड फ्रॉम, ऐसे करके बात कौन करेगा? अलका उपाध्याय जी, आप बोलिए। Ma'am, good morning, यस, ma'am. वेरी गुड मॉर्निंग अलका जी, बोल। My name is Alka Upadhyay. वेरी I गुड, am from Amra Kherachak. वेरी I गुड। am working woman. I ओके, am 38 years old. वेरी गुड। My husband name is Alok Upadhyay. ओके, He is accountant. ओके, I am 2 sons. ओके, My hobby is cooking. ओके, My education is inter. ओके। My star signature is Verbo. Okay. Thank you, ma'am. वेरी गुड, एक्सेलेंट। सब लोग ताली बजाइए, बहुत जी बढ़िया। मैम। वेरी गुड अलका उपाध्याय, बहुत बढ़िया। अभी आप ही अलका उपाध्याय, आप देखिए, आप मॉर्निंग हस्बैंड मैम। नेम, एक मिनट बेबी शाह जी, हस्बैंड नेम करके बोलिए। जब भी हस्बैंड का नाम ऐसे बोलोगे तो हस्बैंड्स नेम अपॉस्ट्रोफी एस डालना है। फादर्स नेम, फादर्स नेम ऐसे एस डालना है, क्योंकि हस्बैंड का नाम। आप थोड़े हिंदी में बोलोगे हस्बैंड नाम किशोर है, या हस्बैंड नाम, ऐसे थोड़े बताओगे। हस्बैंड का नाम, जब ये जो का डाल रहे हो उसको ही यहाँ पे हस्बैंड्स। अगर आप हस्बैंड्स ऐसे बोलोगे तो ये बन गया प्लूरल। सब लोग म्यूट कीजिए, सब लोग म्यूट कीजिए। थैंक यू। अगर आप एस डालोगे यहाँ पे बहुत सारे हस्बैंड हो जाएंगे, मगर यहाँ अपॉस्ट्रोफी डालोगे तो हस्बैंड का नाम बन जाएगा। तो एस जरूर डालिएगा यहाँ पर, हस्बैंड्स नेम। ओके, डिफरेंस समझ में आया? अगर हस्बैंड डालेंगे हस्बैंड्स तो यहाँ पे बहुत सारे हस्बैंड हो जाएंगे यहाँ पर, मगर ये जो है हस्बैंड का नाम, ऐसे फादर्स नेम बोले तो फादर का नाम। ओके, तो ये ऐसे मत बोलिए हस्बैंड नेम, हस्बैंड्स नेम ऐसा बताना है। और दूसरा भी मैंने लिखना सोचा, मगर आई एम हाउस, आई एम वर्किंग, आई एम वर्किंग कहाँ पे, वो मेरे को ध्यान में नहीं आया। कुछ भी और तो गलती किया था आपने, कोई बात नहीं। बेबी शाह जी, अभी आप कुछ बोलना चाह रहे थे, बोलिए। हेलो मैम, गुड मॉर्निंग। वेरी गुड मॉर्निंग। यस, माय नेम इज बेबी शाह। ओके, आई एम फ्रॉम वाराणसी। ओके, आई एम सोशल वर्क। माय हॉबी इज गार्डनिंग। आई एम 12th। थैंक यू मैम। आई एम लास्ट में क्या बोला आपने बेबी शाह जी? आई एम 12th मैम। ओके। देखिए, यहाँ पर इन्होंने 2 बार आई एम सोशल वर्कर, आई एम 12th करके बोला। ऐसा नहीं, ऐसा इसका मतलब है अभी मान लीजिए मैं बोल रही हूँ आई एम बाथरूम, तो मैं बाथरूम हूँ क्या? नहीं। मैं 12th हूँ क्या? इसका मतलब क्या? मैं 12वां हूँ। मैं हिंदी में ऐसा, मैं सोशल वर्कर हूँ, ऐसे हिंदी में हो सकता है, मगर अगर लिटरल ट्रांसलेशन, आई एम अ सोशल वर्कर, I am, I have passed 12th, or I have completed, ऐसा बोलेगा। I am 12th तो मैं 12वीं, मैं 12वीं तो क्या कंप्लीट नहीं है सेंटेंस, तो ऐसे नहीं बोलने का। I am 12th, I am, ओके। आई एम अलग अलग शब्द है। आई एम, जैसे बहुत बच्चे स्कूल में मिस बाथरूम ऐसे बोलते हैं। मैं मुझसे आके स्कूल में जब मैं जाती हूँ तो बोलते हैं मिस बाथरूम, तो मैं बाथरूम है हूँ क्या? मैं बाथरूम हूँ?
मिस बाथरूम तो मिस बाथरूम है. मिस, कैन आई गो टू द रेस्टरूम? कैन आई यूज द रेस्टरूम? रेस्टरूम. बाथरूम को क्या बोलते हैं? रेस्टरूम. कैन आई यूज द बाथरूम? कैन आई यूज द रेस्टरूम? ऐसे बोलना चाहिए सेंटेंस में. मिस बाथरूम ऐसा नहीं बोलना चाहिए. आई एम बाथरूम नहीं बोलना चाहिए. बच्चे बोलते हैं, छोटे बच्चे, आई एम बाथरूम, तो वो बाथरूम बन गया. सो डोंट यूज दैट. यस, एनीवन एल्स वांट्स टू टेल? लास्ट पर्सन, देन वील वाइंड अप. और कोई बोलना चाह रहे, फटाफट बोलिए, ताकि हम आप देख, बाकी लोग भी उनके मिस्टेक से सीखिए कि ऐसा नहीं बोलना चाहिए. Hello, good morning, ma'am. Very good. Pratima Gupta. My name is Pratima Gupta. Yes, My husband's name is Gopal Gupta. very good. My daughter, my education, my qualification BA pass. I live in Ramna, Varanasi. Okay. My hobbies in social work. Okay. Ma'am, वेरी गुड प्रतिमा जी. और अभी Yes, ma'am. 12 बज गए हैं, तो हम लोग को सबको गुड आफ्टरनून करके विश करना चाहिए था. पहले तो आप लोग ने गुड मॉर्निंग बोला, कोई बात नहीं. और आप कुछ बोलना चाह रहे थे प्रतिमा जी, डॉटर के बारे में क्या बोलना चाह रहे थे? बोलिए, तो मैं आपको बताती हूँ कैसा बोलना है. मैम जैसे बच्चे हैं दो, तो उनको कैसे बोले? कितने हैं? दोनों लड़कियां हैं? जी, 2 लड़की 1 लड़का. ओके, आई हैव 2 चिल्ड्रन. जी. Okay. A daughter and a son. Yes. Okay. A Yes, daughter ma'am. and a son. I have 2 children, a daughter and a son. Daughter and son. जी, yes, ma'am. चिल्ड्रन बोल सकते हो. चिल्ड्रन ही बोलना है, यहाँ पर चिल्ड्रंस नहीं बोलते हैं. ये भी बात याद रख लीजिए. चिल्ड्रंस एस नहीं ऐड का, क्योंकि चाइल्ड का प्लूरल ही चिल्ड्रन है. चाइल्ड का प्लूरल क्या है? चिल्ड्रन है. जी मैम. जब बच्चों का दिन है, चिल्ड्रंस डे है, तब आप अपॉस्ट्रोफी एस डालोगे. यस मैम. ओके, ये मालूम है शायद आप लोग को, फिर भी मैं सिखा रही हूँ. चाइल्ड का प्लूरल हुआ चिल्ड्रन. चिल्ड्रंस यानी बच्चों का दिन है. टुडे इज चिल्ड्रंस डे, तब आप ऐड करोगे, वो भी अपॉस्ट्रोफी डाल के. ओके. यस मैम. और भी यस बोल रहे थे माई क्वालिफिकेशन बीए पास. उसके Yes, ma'am. बदले माई क्वालिफिकेशन इज बीए. बीए Yes, पास ma'am. बोलने की क्या जरूरत है? ओके मैम. कोई फेल होता है तो बोलते नहीं है बीए फेल हूं करके, तो पास बोलने की Yes. जरूरत नहीं है. ओके, Yes, माई ma'am. क्वालिफिकेशन इज बीए और आई हैव जी मैम. कंप्लीटेड माय बीए. माय हॉबी इज करके सोशल वर्क बोलते हो. Okay, my hobby is social work. I enjoy in my free time or in my leisure time, I do social service. ओके मैम. Okay. ओके मैम. My daughters को या सन कितने उम्र के हैं? क्या उम्र है उनकी? एक 17 साल है मैम. Okay. और दूसरा डॉटर? दूसरा 10 साल है मैम. Okay, तो उनको अच्छी तरह ये फोनिक्स पढ़ाइएगा, ताकि Yes, उनको ma'am. पढ़ना लिखना अच्छी तरह आ जाए. ठीक है? Okay, Yes, so ma'am. wonderful today. That's all. Thank you. I'm very happy. All of you have tried something today, and keep practicing like that and talk about yourself. Conversation बहुत important है. अगली क्लास में Yes. और कुछ नया सीखेंगे. Thank you. जय विद्या शक्ति, जय भारत, जय हिंद. Thank you. गुड आफ्टरनून मैम.